Now we will be listening to Allama Mufti Ashfaq Hussain Qadiri, President of All India Tanzime Ulama Islam. And he's also serving as Imam Qadiri Masjid in Shastri Park and the prime convener of All India Tanzime Ulama Islam. Ulama Ikram, Hazirin Mahfil, Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi Ta'ala wa Barakatuh. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله مولانا العظيم درود پاک پڑھنے جی اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله دہلی اور ملک کے بہت سارے حصوں سے تشریف لائے تمام حضرات کا عوام اہل سنت کا علماء اکرام کا مشائخ اعظام کا شورہ اسلام کا ہم دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتے ہیں آپ حضرات بہت خاموشی سے اپنی دیرینہ روایات کے برخلاف اس جلسے کو اس کانفرنس کو سماعت کر رہے ہیں مگر میں چاہتا ہوں کہ دلی والے دل والے بھی ہوتے ہیں تو اپنی دیرینہ روایات پہ عمل کرتے ہوئے بلند آواز سے نعرہ لگائیے بولیے یا رسول اللہ وہیں سے بولو دس دس آدمی مل کے اس ہاتھ میں دس آدمی اٹھ کے اس ہاتھ سے نعرہ لگاؤ میں پہلے بول دوں حضرات بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ ہمارے پاس وقت بہت کم ہے ہمارے مشائخ علماء اور خطبہ کثیر تعداد میں جلوہ گر ہیں مجھے حکم ہوا ہے کہ چند منٹ میں اپنی گفتگو میں سمیٹ لوں حالانکہ میں چاہتا یہ تھا کہ سب کی ہو جائے میں رہ جاؤں مگر حکم حاکم مرگ مفاجات حضرات گرامی غریب نواز ورلڈ پیس کانفرنس جشن صد سالہ امام محمد رضا پوری دنیا کو یہ پیغام دیتا ہے کہ ہم اپنے نبی کی عظمت کے لیے اپنے دین کی حفاظت کے لیے اپنے خدا کی وحدانیت کے لیے اور شریعت مصطفیٰ کی پاسداری کے لیے ہر وقت تیار ہیں ہر لمحہ تیار ہیں ہر آن تیار ہیں آپ تیار ہیں کہ نہیں ہاتھ اٹھا کے بولو تیار ہو کہ نہیں ہم بلا شبہ مصطفیٰ کے دیوانے ہیں اور دیوانگان مصطفیٰ حالات ماحول اور زمانے کی رفتار کو نہیں دیکھتا وہ اشارے مصطفیٰ کو دیکھتا ہے ابروئے مصطفیٰ کو دیکھتا ہے محبتوں کے تقاضے سمجھتا ہے تحلیز دل پہ اترنے والے مصطفیٰ کی محبت کی ٹھنڈک کو محسوس کرتا ہے اور وہ میدان عمل میں سرگردہ نظر آتا ہے آج راملیلہ میدان میں جو ہم جمع ہیں اس کا دائیہ بھی یہی ہے کہ آج کے اس اجلاس سے ہم پیغام دیں کہ نہ ہم دہشت گردی کو پنپنے دیں گے چاہے وہ جس کی پروٹ کی ہوئی ہو چاہے وہ سعودی ڈالر کی بنیاد پہ دہشتگردی پرموٹ کی جا رہی ہو چاہے قطر کی دولت کی بنیاد پہ دہشتگردی پرموٹ کی جا رہی ہو یا پاکستان کی خفیہ ایجنسیاں دہشتگردی کو پرموٹ کرتی ہو ہم کسی دہشتگردی کو اس وقت تک پنپنے نہیں دیں گے جب تک غریب نواز کے ماننے والے ہندوستان میں ہیں دنیا میں اتنی وہابی آئیڈیالوجی کے
दहशत गर्द नहीं है जितने हिंदुस्तान में मसल के आला हजरत का नारा लगाने वाले मुसलमान मौजूद। वहां भी आइडियोलॉजी के फॉलोअर इसराइल और अमरीका और सऊदीया के डॉलर पे पलने वाले ये वहशी दरिंदे, ये वक्त के ताहूत, ये जमाने के वहशत ज़दा इंसान जितना जुल्म कर सके कर ले। वो रशिया, वो रशिया सीरिया को तबाह कर रहे हैं, यमन को तबाह कर रहे हैं। मैं अर्ज करना चाहूंगा फिलिस्तीनियों का क्या कसूर है कि वो 70 साल से बेघर है? क्या कसूर है फिलिस्तीन का? क्या कसूर है मुसलमानों का कि आज ये दहशतगर्द दहशत का चोला ओढ़ के आईएसआईएस और लश्कर दावा और हिजबुल मुजाहिदीन की शक्लें इख्तियार करके यहूदी और दुनिया के अमरीका के एजेंट और सऊदी के सरमाया का एक जगह खड़े होके दहशतगर्दी को फरोख दे रहे हैं और हमारे मुल्क के अंधे और बहरे वजीर आजम उस दहशतगर्दी को देखते हुए भी मोहम्मद बिन सलमान से गले मिल रहे हैं। लानत है इस दोस्ती पे। हिंदुस्तान को अपनी अपनी हुकूमत की अजमत की वो अपनी हुकूमत को बाकी रखने के लिए तबाना हो रहे दो। कश्मीर में पुलवामा में जो दहशतगर्दी हमला हुआ है, हम पूरे यकीन के साथ कहते हैं कि अगर मोहम्मद बिन सलमान यहां ना रहे होते तो शायद ये हमला नहीं होता। उनको अपने एहतजाज और एजिटेशन से बचाने के लिए न जाने कौन से इशारे पे ये हमला हुआ है। हम शदीद मजम्मत करते हैं, उन मजलूमों का साथ दे रहे हैं और उनकी हिमायत करते हैं जिनके साथ ये जुल्म हुआ है। और हिंदुस्तान के जो फौजी आर्मी के मरे हैं हम उनके साथ खड़े हैं। ऑल इंडिया तंजीम उलमा इस्लाम उनके साथ खड़ी है। हम मुसलमानों याद रखो, और एक चीज में जिम्मेदार रिश्ते से ये भी कह दूं कि इन खानकाहों ने इस्लाम बचाया भी है, इस्लाम फैलाया भी है, इस्लाम की हिफाजत भी की है, और यही खानकाहें हमारा निशान मंजिल भी है, हमारी हमारी शिकस्ता कौम की उम्मीदों का मरकज भी है। इसलिए इन खानकाहों को समुताज ना होने दो, इन पे बम्बार्टमेंट ना गिरने होने दो, इन्हें तबाह ना होने दो, बल्कि इन आस्थानों की हिफाजत करो। जब तक महबूब इलाही का आस्थाना है, जब तक साबरे कलियरी की चौखट है, जब तक साबरे पाक के आस्थाना है, जब तक वारिस देवा का आस्थाना है, जब तक गरीब नवाज की चौखट सलामत है, जब तक अहमद रजा की मोहब्बत दहलीज सलामत है, जब तक कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दहलीज सलामत है, उस वक्त तक आपके ना ईमान कोई खरीद सकता है, ना आपका इस्लाम कोई खरीद सकता है, ना आपको कोई आतंकवादी बना सकता है, ना आपको कोई नबी का गद्दार बना सकता है। इस सब माहौल में हमारी हुकूमत भी सुने कि मुसलमानों को सफाई देने की जरूरत नहीं है, तुम मजबूरी की बुनियाद पे हिंदुस्तान में पैदा हुए हो, ये तुम्हारी बाई बर्थ हिंदुस्तानी हो, मगर हम बाई चॉइस हिंदुस्तानी हैं, हम अपने रब के हुक्म से हिंदुस्तानी हैं। इसलिए हमारा बाप सबसे पहले इसी हिंदुस्तान में आया है, हम अपने बाप दादा की विरासत की बुनियाद पे हिंदुस्तानी हैं। और तुम यूरोप जाने आर्यन कहां से आए, तुम उनके वारिस हो, हम अपने बाप के वारिस हैं। ये घर हमारा है, ये मुल्क हमारा है, इसलिए हमें तंग न करो। जुआ शराब बेहयाई बुरी बातों से बचने के लिए कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है, बड़ों का अदब करने के लिए कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है। और एक चीज बताऊं, वहाबी आइडियोलॉजी हिंदुस्तान को दारुल हर्ब करार देती है, और जब दारुल हर्ब हुआ तो इस्लाम में सिर्फ दो कॉन्सेप्ट बचते हैं, या हिजरत कर जाओ या उस मुल्क में लड़के अपना हिस्सा पा जाओ। मगर हजारों सलाम हो इमाम अहमद रजा पे कि जिन्होंने किताब लिखने के बाद और साबित किया कि हिंदुस्तान दारुल हर्ब नहीं है, दारुल सल्तनत है, दारुल इस्लाम, दारुल इस्लाम है, दारुल सलाम है, यहां सलामती का मुल्क है। इसलिए न यहां से हिजरत वाजिब है, न यहां पे जिहाद फर्ज है, जिहाद फर्ज नहीं है हिंदुस्तान में। जो जिहाद का नाम लेके जिहाद की बम विस्फोट कर रहे हैं वो नाजायज हराम अमल का शिकार है और कर रहे हैं। हम सख्त अल्फाज में उनकी मजम्मत करते हैं। हुकूमत को चाहिए कि यहां के मुसलमानों के हुकूक दे, और कश्मीर बिलखसूस किसी और के पास
कश्मीर का हाल हो ना हो, मगर ये सूफिया बैठे इनके आस्ताने पे कश्मीर का हल है। या भूखा आए पेट भर के खाना खिला दो, नंगा आए कपड़ा पहना दो, मजबूर आए उसे इज्जत के साथ अपने पहलू में रख लो, अल्लाह अकबर, कमजोर से उसका इंसाफ ताकत उसका इंसाफ दिला दो, उन्हें नौकरियां दे दो, उन्हें खाना दे दो, उनके हाथ से पत्थर छूट जाएगा, गन छूट जाएगी। जब तक तुम इंसाफ नहीं दोगे अपने हिंदुस्तानियों को, तो गन कल्चर खत्म होने वाला नहीं है। अरबों डॉलर खर्च करने वाला इंडिया अगर वहां के मजलूम लोगों को पेट भर के खाना खिलाने का ऐलान भी कर दे और उन्हें इज्जत की जिंदगी जीने का हिफाजत नामा भी दे दे, तो कल गन कल्चर खत्म हो जाएगा। कश्मीर आबरूमंदाना तौर पे हम मुल्क हिंदुस्तान का था, मुल्क हिंदुस्तान का है, मुल्क हिंदुस्तान का रहेगा। आप हजरात आल इंडिया तंजीम उलमा इस्लाम की इन तजावीज से मुत्तफिक हैं? हाथ उठा के बोल दीजिए। आप भी बोलो, नारा लगाओ, हम कभी दहशतगर्दी नहीं पनपने देंगे, मुल्क हिंदुस्तान को टुकड़े नहीं होने देंगे, हमने अपना खून दे के इस हिंदुस्तान को आजाद कराया है। मगर हुकूमत भी जो भी हो, कांग्रेस हो या बीजेपी, वो ये ना समझे कि मुसलमान दब गए हैं, डर गए हैं, ना हम दबे हैं ना डरे हैं, मुल्क की मोहब्बत ने मजबूर कर दिया है। वरना तुम अगर घर में घुस के कत्ल कर सकते हो अखलाक का, तो वो कातिलों के हाथ मरोड़ने की ताकत हम भी रखते हैं। हम ना मुर्दा हैं, मुसलमान हैं, इंटेलिजेंस है, सुने, हमें मुल्क से मोहब्बत है, गंगा जमुना के दुआबे से मोहब्बत है, हिमालय की पहाड़ियों से मोहब्बत है, अजंता की गुफाओं से मोहब्बत है, हमें कुतुब मीनार से मोहब्बत है, लाल किले से मोहब्बत है, हमें यहाँ के जर्रे जर्रे से मोहब्बत है। और क्यों ना हो, इकबाल ने कहा था, मेरे अरब तो आई ठंडी हवा जहां से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। हिंदुस्तान की सलामती के साथ कोई खिलवाड़ नहीं होने देंगे, चाहे वो RSS करे या वहां भी आइडियोलॉजी करे, RSS का भी पंजा मोड़ देंगे, वहां भी आइडियोलॉजी को भी दफन कर देंगे इंशाल्लाह। मैं अभी गया, सुनिए, वक्त नहीं है मेरे पास, मैं अभी गया बाहर दूसरे मुल्कों में, कई जगह गया, वहां क्या आप कौन से तरीके को फॉलो करते हैं? हमने कहा हम तरीके वरीके नहीं जानते, पढ़े लिखे लोग नहीं है इतने, हमें सिर्फ एक तरीका आता है कि जब मुश्किल पड़ती है तो हम कह देते हैं या रसूल अल्लाह, जब परेशानी आती है पुकारते हैं या गौसल मदद, जब बेकसियां रुलाती हैं तो आस्ताने गरीब नवाज पे जाके कहते हैं ख्वाजा तेरे दीवाने आ गए हैं, अब भूख ने पेट में अपना बसेरा डाल लिया है, अब भूखे भी हम हैं, प्यासे भी हैं, तंगदस्त भी हैं, तेरा आस्ताना है भी, हमेशा भीख तो हमने इसी चौखट से पाई है, हम अपना दामन उम्मीद फैलाने कहां जाए। तो मैं भी बाहर गया, वहां पे कहा तुम्हारा लीडर कौन है? हमारे लीडर गरीब नवाज है, सुभान अल्लाह, आला हजरत हैं, गरीब निजामुद्दीन है, मुफ्ती आजम है, मखदूम अशरफ हैं, गरीब नवाज के नायब कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हैं। कहा वो तो ठीक है, लेकिन आज दुनिया प्रेजेंटेड लीडर को ढूंढ रही है, हमारी लीडरशिप हिंदुस्तान से खत्म हो चुकी है, न मशायख में कोई लीडर बचा, वारिस उलूम आला हजरत के जाने के बाद, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ अर्ज करूंगा, अब इतनी जिम्मेदारियों को और नजाकतों के साथ कोई मजहबी लीडर हमारे पास नहीं है, हमें अपना लीडर चुनना है, और कोई ऐसा अपना ग्रैंड लीडर भी चुनना है कि जो पूरी दुनिया के हालात की नजाकतों से वाकिफ हो और जिसकी नजर मसालिक अरबा पर भी हो, जमाने के इफ्तराक इफ्तराक पर भी हो और जमाने की बारीकियों पर जिसकी नजर हो, जिसने अपनी जिंदगी का एक एक लम्हा मजहब महजब मजहब इस्लाम और अहले सुन्नत की तरवीज इशात में खर्च किया हो, हम किसी के मुखालिफ नहीं,
लेकिन जब इंतजार के बावजूद कहीं से आवाज नहीं आती तो किसी को खिश्त अव्वल का रोल अदा करना होता है। तंजीम उलमा इस्लाम इन उलमा इकराम की मौजूदगी में आज तसव्वुफ की तारीख में नए बाप का इजाफा करने जा रही है। वारिस उलूम आला हजरत के वही है जिन्होंने नरसिम्हा राव को बरेली की गलियों से भगा दिया था, वक्त के प्राइम मिनिस्टर को बरेली में टिकने नहीं दिया। तो ये मन्नानी मियां साहब अगर जोश पे जिस दिन आ जाए तो प्यारे मोदी जी तुम भी दिल्ली की गद्दी पे टिकने नहीं पाओगे। मगर खुदा मन्नानी मियां साहब को सेहत और सलामती दे दे और इनका वो सोजे दरू रब बेदार कर दे जो नरसिम्हा राव को बरेली की गलियों में दाखिल नहीं होने देने के लिए बेकरार था। काश वही सोजे दरूम फिर से बेदार हो जाए, फिर आबाद हो जाए तो हजरत मन्नानी मियां साहब की कियादत में हम फिर एक नए हिंदुस्तान की तामीर करते नजर आएंगे। हजरत और एक चाहिए बड़ा लीडर जो दुनिया में हमें पहचान दिला सके, मजहब के हवाले से, अकीदे के हवाले से, काम के हवाले से, तो उस लीडर की भी जरूरत है। तो तसव्वुफ की खानकाहों में फिर से उजाले मोहब्बत रसूल के पनपने लगे, फिर से रोशनियां कायनात में बटने लगे। इसलिए आज हुजूर मन्नानी मियां साहब क़िबला शहजादा आला हजरत को ये स्टेज शेख कबीर की लकब से नवाजते हुए खुशी महसूस करता है। खड़े हो जाइए हुजूर मन्नानी मियां साहब बरादर आला हजरत को नारे तकबीर, नारे रिसालत। पूरा मजमा खड़े होकर इस्तकबाल करे, पूरा मजमा खड़े होकर इस्तकबाल करे। बिरादरे हुजूर ताज शरिया कायदे अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मन्नान अदा खान साहब क़िबला मन्नानी मियां को ऑल इंडिया तंजीब उलमा इस्लाम के सदी मुशार स्टेज से शेख कबीर के लकब से नवाजा जा रहा है। और साथ ही साथ हजरत हुजूर मन्नानी मियां ताज शरिया के बिरादरे असगर हैं, इस्तकबाल हो रहा है। मशायख राम और शाजी मियाँ के सज्जादा नशीन हजरत अब्दुल हफीज मियाँ साहब हैदराबाद से, सैयद मोइज़ुद्दीन साहब, हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद अशरफ साहब आबंदी जर्मनी और टर्की, हजरत अल्लामा सैयद जावेद मियाँ साहब, सैयद रुखसार मियाँ साहब, अल्लामा मोहम्मद आसिफ साहब, अल्लामा मुफ्ती तस्लीम रजा खान साहब, और वो इस्तकबाल कर रहे हैं। और इसी के साथ ही साथ फिक्रे अरबा के सेंटर बनाने के लिए और उसका मुफ्ती बनाने के लिए और उसका ग्रैंड लीडर बनाने के लिए सुल्तान और उलमा शेख अबू बकर अहमद का ऐलान किया जाता है। और आज से वो आलम इस्लाम के ग्रैंड लीडर हैं, ग्रैंड मुफ्ती हैं। नारे तकबीर, शेख अबू बकर साहब क़िबला, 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 हुजूर मन्नानी मियां साहब क़िबला, हुजूर अब्दुल हफीज मियां साहब क़िबला, हुजूर ताज मोहम्मद साहब क़िबला, हुजूर अबू बकर साहब क़िबला, बोलो हुजूर अबू बकर साहब क़िबला, हुजूर अबू बकर साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत, ग्रैंड मुफ्ती ऑफ इंडिया, ऑल इंडिया, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक ए आला हजरत, ऑल इंडिया तंजीम उलमा इस्लाम, दिल्ली के दाई आजम सैयद जावेद मैं बताऊंगा। और तबलीगी सरगर्मियों के हवाले से दिल्ली के लिए तंजीम उलमा इस्लाम के दाई आजम हजरत अल्लामा सैयद जावेद मियां नक्शबंदी को बनाया जाता है, वो टीम बनाएंगे। सैयद अल्लामा जावेद मियां नक्शबंदी मुबल्लिग आजम दाई आजम की हैसियत से अपना सेंटर खोलने जा रहे हैं, उनको दाई आजम बनाया जा रहा है दिल्ली के लिए। सैयद जावेद मियां साहब क़िबला, अब वो मलेशिया से आए हुए शेख का तारुफ करा दीजिए।
अब जो करें वो करते हैं और उसके बाद जी जी उनका ऐलान करके शेख मलेशिया का ठीक है हजरत बिल्कुल बिला ताखीर बस बिला ताखीर अपने यहाँ तशरीफ रखें सभी हजरत अपने यहाँ तशरीफ रखें। हाँ बैठ जाइए। स्टेज से ये पैगाम दिया गया कि उलमाए अहले सुन्नत के जो अलकाबात माशाल्लाह जिसके अज़ीम शान स्टेज से दिए जा रहे हैं उनके इस्तकबाल के लिए आप खड़े हो। आपने लब्बैक कहा। अब एक ऐलान और मुअद्दिबाना गुजारिश कि अपनी जगह सभी लोग तशरीफ रखें। हजरत ऑल इंडिया तंजीम उलमाए इस्लाम के कौमी सदर हजरत अल्लामा मुफ्ती इशफाक हुसैन साहब कबला कादरी का आपने फिक्रंगेज खिताब वो ऐलान भी आपने समाज फरमाया कि जुल्म के साए में परतोलेगा कौन, सोचना यह है कि लब खोलेगा कौन, सच यहां कहना जरूरी है बहुत, मैं भी चुप बैठा तो फिर बोलेगा कौन। आंखों में आंखें डालकर बिल्कुल बोलने वाले शेर की तरह माशाल्लाह उन्होंने इलाने हक किया जो अहले सुन्नत का तुर इम्तियाज रहा है। साथ ही साथ तीन कद्दावर शख्सियतें वैसे तो मेंबर नूर पर माशाल्लाह दर्जो अपने आप में शमे अंजुमन की हैसियत रखने वाली शख्सियत तशरीफ फरमा है लेकिन फजीलत शेख दाई इस्लाम हजरत अल्लामा शेख अबू बकर साहब कबला केला की सरजमीन ही नहीं पुल के आलम इस्लाम में जिनकी शख्सियत मोहताज तारुफ नहीं है उन्हें दाई इस्लाम के लकब से नवाजा गया। साथ ही साथ नबी राय आला हजरत हजरत अल्लामा मन्नान रजा खान साहब कबला मन्नानी मियां को शेख कबीर और दिल्ली के जमात अहले सुन्नत की आन बान शान क़यादत फरमाने वाली शख्सियत शहजादे खतीब आजम हजरत अल्लामा सैयद जावेद मियां साहब कबला को दाई आजम के लकब से नवाजा जा रहा है। यकीनन उलमा अहले सुन्नत इन तजावीज पर अपनी मुहर इन्होंने लगा दी है। आपकी तरफ से भी इस्तकबाल कर लिया गया है। अब मलेशिया की सरजमीन से तशरीफ लाने वाले मुबल्लिग़ आज़म भी तशरीफ रखते हैं उन्हें भी हम समाप्त करेंगे।